फ्रेंड्स आपण माने समस्ते ट्रेन ले नदी ऊपर दे यात्रा करछंती किंतु केबे ट्रेन ले नदी तळ दे यात्रा करछंती कि जदि ना चलंतु आज मु आपण मानको एमिति जगह को नै जीवी जोठी की नदी तळ दे ट्रेन जाउची। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल सुशांत ब्लॉग्स। मु सुशांत आपण मानको स्वागत करूची आ एक नुआ ब्लॉग। फ्रेंड्स आज आमे आछू वेस्ट बेंगल हिस्टोरिकल शहर कलकातार हावड़ा मेट्रो स्टेशन को। यह केवल एक साधारण मेट्रो स्टेशन नुहे बरं इंडियन इंजीनियरिंग रो एक अद्भुत उदाहरण। हावड़ा मेट्रो कलकातार मेट्रो वेस्ट ग्रीन लाइन लो एक प्रमुख स्टेशन। एही मेट्रो स्टेशन टी प्राय 34 मीटर तले निर्मित होईछि, जाहाकू भारतर सबुठारु गभीर मेट्रो स्टेशन बोली कहा जाय। स्टेशन लो एंट्री करिया परे आपण माने मॉडर्न डिजाइन लो विराट प्लेटफॉर्म, एक्सीलेटर, लिफ्ट, डिजिटल सूचना बोर्ड एवं उन्नत सुरक्षा व्यवस्था देखि परिबे। फ्रेंड्स आपण माने देखि पारुथिबे स्टेशन टी केते सुंदर हेछि, बहुत सफा सुतरा मध्ये हेछि। एबे चलंतु टिकट काटी ट्रेन भीतर को जीवा। एही मेट्रो यात्रार सबुठारु आकर्षण हेउची हुगुली नदी तळ देई ट्रेन चलाचल। मात्र किछि सेकेंड रे एही मेट्रो ट्रेन नदी तळ देई अतिक्रम करिथाय, जहा भारतर प्रथम अंडर वाटर मेट्रो भाबे परिचित। फ्रेंड्स आजिर ब्लॉग टी आपण मानकु केमिति लागुची कमेंट सेक्शन रे निश्चय जणाइबे। जदि आपण मानकु मो वीडियो टी भल लागुची ताहले वीडियो टी को लाइक शेयर एवं आपण माने जदि मो चैनल ले नुआ अछंती ताहले चैनल टी को निश्चय सब्सक्राइब करी बेल आइकन टी को प्रेस कर दियंतु। आपण माने देखि पारुथिबे एपटे गोटे ट्रेन लागिछि। यार ऑपोजिट प्लेटफॉर्म रे हमर ट्रेन टी आसीबो आ अल्प समय पर हमर ट्रेन आसी जिवो। वर्तमान हमर ट्रेन टी आसी गला। ए ट्रेन ले बसी हमें दक्षिणेश्वर काली जिवु। ट्रेन टी पूरा पैसेंजर फुल अछि, भीतर को जिबा। ए देखिबा ट्रेन टी केमिति भीतर हेछि। फ्रेंड्स आपण माने देखि पारुथिबे आगरे जो ब्लू कलर लाइट देखा होछि, ए ब्लू कलर लाइट माने हमें माने हुगुली नदी रो तळे दे जाउछु। एबे वर्तमान हुगुली नदी रो तळे हमें अछु। आपण माने देखि पारुथिबे केते सुंदर देखा होछि। यह होछि इंडियन इंजीनियरिंग रो एक अद्भुत उदाहरण। फ्रेंड्स जदि आपण माने केबे कलकत्ता बुली आसंती तबे एही अंडर वाटर मेट्रो यात्रार मजा निश्चय नियंतु। आपण मानको भ्रमण आहुरी स्मरणीय करदेबो। एबे आमे दक्षिणेश्वर स्टेशन पहुंची गलु।
तो फ्रेंड्स आज ये ब्लॉग टी एडी शेष करुच्ची सी यू नेक्स्ट ब्लॉग स्टे ट्यून टिल देन टेक केयर बाय बाय जय जगन्नाथ।